حسن بنے حضرت علامہ مولانا عبد المعبود صاحب اور بھائی محمد واجد صاحب اور جن کی خصوصی نعت ہے مہمان خصوصی مہمان ناطحان محمد وقار ایڈوکیٹ صاحب وہ بھی اسٹیج کی زینت بن چکے ہیں. کچھ ہی لمحوں کے بعد آپ نے ان کو سماعت فرمانا ہے. تو قاری صاحب نے اللہ رب العزت کے کلام کی تلاوت کی ہے. یہ وہ قرآن ہے, سارا قرآن نعت مصطفیٰ ہے. محبت سے بولیے گا سبحان اللہ. سارا قرآن نعت مصطفیٰ ہے, وہ قرآن جس میں میرے آقا کے ہاتھوں کا ذکر ہے, وہ قرآن جس میں میرے آقا کے ہاتھوں کا ذکر ہے, وہ قرآن جس میں میرے آقا کے سینے کا ذکر ہے, وہ قرآن جس میں میرے آقا مکے میں ہے تو مکے کا ذکر ہے, وہ قرآن جس میں میرے آقا مدینے میں ہے تو مدینے کا ذکر ہے, وہ قرآن جس میں میرے آقا گفتگو کرتے ہیں تو گفتگو کرنے کا ذکر. محبت سے بولیے گا سبحان اللہ. جب میرے آقا کے چہرے کی باری آئی گا فرماتا ہے والدحا, جب میرے آقا کی زلفوں کی باری آئی گا فرماتا ہے واللیل اذا سجا. میں بتاؤں کہ کوئی علامہ صاحب بتائے یا کوئی ناتخواں بتائے, ہم نے کیا بتانا, سارا قرآن ہی نعت مصطفیٰ ہے. تو شاعر لکھتا ہے دس نقی میں مصطفیٰ دی کیڈی سونی شان ہے, آپ دی تعریف وچ سارا ہی قرآن ہے. اور پھر شاعر لکھا چھ جائے جس گھڑی شاہ کون و مکان کی بات, چھڑ جائے جس گھڑی شاہ کون و مکان کی بات, پڑھیے درود چھوڑیے جہاں کی بات, چھڑا جب تذکرہ حسن محبوب کا والدحا کہا ول قمر پر لیا, ہو گئی رات زلف لہرا گئی جب تبسم کیا چاند I'm
جدو کم دیوالے آئے
اب میں مختصر ٹائم کے لیے دعوت دیتا ہوں صرف 5 منٹ کے لیے بھائی محمد واجد صاحب کو کہ وہ مائک کی زینت بنے, حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں اقدس میں حدیث نعت پیش کریں, حصول برکت کے لیے نعرہ بلند کریں, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, عظمت مصطفیٰ, شان مصطفیٰ, کھڑے ہو جائیں. حضرت علامہ مولانا داؤد صدیقی صاحب, ان کا خصوصی کتاب ہے, وہ تشریف لا چکے ہیں. میں اپنی طرف سے اور انتظامیہ کی طرف سے دل کی آمین گرائیوں سے خوش آمدید بینکم کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ ان کی عزتیں عطا فرمائے. تشریف رکھیں. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, عظمت مصطفیٰ, شان مصطفیٰ, دار ختم نبوت, تاج دار ختم نبوت. تمام احباب جھوم جھوم کے سرکار کی بارگاہ میں درود و سلام کا نذرانہ پیش کیجیے. پڑھیے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا لیکن آقا کا
واصحابه واهل بيته اجمعين. قال الله عز وجل في كلامه المجيد: بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. کلمہ طیبہ سے پڑھی: بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا الہ الا اللہ. کلمہ طیبہ سے پڑھی: لا الہ. پھر پڑھی: لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. درود پاک پڑھ لیجیے: الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ. جل رہا ہے محمد کی دہلیز پہ دل کو تاکہ حرم کی ضرورت نہیں. جل رہا ہے محمد کی دہلیز پہ دل کو تاکہ حرم کی ضرورت نہیں. میرے آقا کے مجھ پہ اتنے ہیں کرم کہ کسی کے کرم کی ضرورت نہیں. لب سے ان کی صفتوں کو ٹالا نہ گیا. لب سے ان کی صفتوں کو ٹالا نہ گیا. ہو گئی رات پر دل سے اجالا نہ گیا. اس سے اگلی بات انتہائی محبت سے محترم واجد صاحب نے آخری جملے میں استغاثہ پیش کیا: جل رہا ہے محمد کی دہلیز پہ دل کو تاکہ حرم کی ضرورت نہیں. میرے آقا کے مجھ پہ اتنے ہیں کرم کہ کسی کے کرم کی ضرورت نہیں. لب سے ان کی صفتوں کو ٹالا نہ گیا. ہو گئی رات پر دل سے اجالا نہ گیا. میں نے ایک بار کہا تھا میری جھولی خالی ہے. پھر اتنا دیا کہ مجھ سے سوالا انا فسخا کا آتم جوشی صاحب قبلہ انا فی اتشم و سخا کا آتم اے ہادی پاک اے ابر کرم برسن ہارے رم جم رم جم جو بوند ادھر بھی گرا جانا. درود پاک الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ. سب کو آقا رحمت حضور شفیع معظم نور مجسم رسول اعظم جناب رسول عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم آپ کی امت میں پیدا ہونے کا اعزاز بخشا. دعا کریں اللہ کریم ایسے اعمال خیر کی توفیق عطا کرے کہ ہم صحیح معنوں میں آقا رحمت کے امتی بن سکیں. اللہ رب العالمین کے احسانات، اس کے فضل، اس کی اور محبوب نبی کی نظر رحمت کی ایک علامت یہ ہے کہ اس نے ہم سب پر فضل کیا اور اپنے اس محبوب نبی کا تذکرہ دل نواز کرنے کے لیے مسجد کے اس دامن میں بیٹھنے کا شرف اور موقع عطا کیا. جس ذکر پاک کو میرے محبوب نبی کے صحابہ مسجد نبی میں بیٹھ کے کرتے تھے اور صحابہ ان کی اداؤں پر مسکرایا کرتے تھے. یہ اس کے احسانات ہیں، اس کے فضل اور اس کے رحمت کی علامتیں ہیں. اس پر سجدہ شکر بجا لانا چاہیے. یہ ماہ مقدس آتا ہے یا عام دنوں میں کہیں محبوب نبی کی عظمتوں کے تذکرے اور نغمے علاپے جاتے ہیں تو کہیں پہ جوں جوں اس موسم کا چاند نکلنا شروع ہوتا ہے تو کہیں پہ ماحول کیسا بنتا ہے، ہم نے اس کو نہیں چھیڑنا. میں حضرت رابعہ بصری قلندر کا ایک جملہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں. وہ جب بھی بولتی تھی تو بسم اللہ الرحمن الرحیم بولتی تھی. جب بولتی تھی
बिस्मिल्लाह रहमान रहीम बोलती थी। तो चूंकि साहिब सवाल करने वाले हर जगह होते हैं, पूछा गया राबिया बसरी एक बात की समझ नहीं आई है, तो जब भी बोलती है रहमान रहीम को पुकारती है, तावुज नहीं पढ़ती, कुरान की तिलावत से पहले भी औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम ये नहीं पढ़ती। मैं एक मसला आपके सामने रख दूं, क्योंकि अक्सर यहाँ आइमाए किराम तशरीफ फरमा है, मेरी इस्लाह भी फरमाएंगे, मेरे बच्चों आप बिलखसूस जहाँ जहाँ पढ़ने जाते हैं, जब उस्ताज के सामने आप बैठें, इमाम के पीछे मैं ना खड़ा हूं, ये सारे काम जो मेरे मुस्तफा ने किए थे कोई एक भी ना करो, तो फिर मैं ये कहूँ कि मैं कल मैदान वैशा में जाऊंगा तो जाम कौसर मुझे मिलेगा, मैं मैदान वैशा में जाऊंगा हम का साया मुझ पे होगा, नहीं नहीं साहिबान, इसके लिए मेरे आला हजरत की ये मोहब्बत की तरह एक बार फिर हम देने की कोशिश करते हैं, अनासी अदाशी हुआ सफा का अतम है हाथी पाक है अबरे करम बरसन हारे दिन जिम दिन जिम दो घूम इधर भी गिरा जाना, जहां जहां आईना सीधा है वहां जो घूमे गिर के रहती। थोड़ा सा मैं इससे आगे जाना चाहूंगा, थोड़ा सा इससे आगे, जाकुम रब्बुल आलमीन का हुक्म है, तुम्हारे पास तशरीफ लाए हैं, ये आज का मसला नहीं है, मिलाद पाक की मजलिस महबूब नबी के जिक्र की मजलिस आज की बात नहीं है, मैं आपके सामने मोहब्बत की वो दास्तान रखने जा रहा हूं, मस्जिद नबवी है, बोलिए कौन सी जगह, मस्जिद नबवी, ना ये खुईरट्टा की सरजमीन, ना बिहाल, ना खिल्ली, ना खुईरट्टा, ना कोटली, ना नैरियन शरीफ, ना गुलहार शरीफ, ना ईदगाह शरीफ, ना कोई आस्थाना, ना कोई मैखाना, ना पीर, ना कलंदर, कुछ नहीं है, कुछ नहीं है, ये वो जगह है जहां सारे जाके निगाहें झुका लेते हैं, कौन सी जगह है बोलिए, सारे बोलिए कौन सी जगह, मस्जिद नबी शरीफ है, मेरे मुस्तफा करीम बाहर से अंदर तशरीफ लाए, बाहर से जब आप अंदर तशरीफ लाए ना तो वहां पे सहाबाए किराम तशरीफ फरमा है, कोई आम लोग भी नहीं है, कोई आम लोग भी नहीं है, ना कोई इमाम, ना अलामा, ना फहामा, ना मुफ्ती, ये सारे रुतबे, ये सारी अजमतें, ये सारी रिफलें, ये सारे मकाम उन लोगों के पांव के जूते के साथ लगने वाली खाक से, तुम्हारे पास रसूल तशरीफ लाए हैं, रिसालत का माना क्या है ये दास्तान लंबी है, बस मैं अपनी बात को खत्म करने की तरफ लेके जा रहा हूँ, आम सी बात, आम सी मिसाल ये है, रसूल का मतलब ये समझाया गया हमें, तुम पहले कैसे खाते थे ये बात खत्म हो गई, तुम कैसे सोते थे ये बात खत्म हो गई, अगर अब तुम चाहते हो तुम्हारे खाने में इबादत शामिल हो जाए, तुम्हारे चलने में हर कदम के बदले में तुम जन्नत का फूल पालो, अगर तुम चाहते हो तुम सो रहो लेकिन तुम्हारे नामे अमान में इबादत लिखी जाती है, अगर तुम चाहते हो कि तुम चेहरे पे दाढ़ी सजा लो तुम्हारे नामे अमाल में इबादत लिखी जाती है, ये सारे काम करना चाहते हो, बैठते हुए सोते हुए जाते हुए पकड़ते हुए नमाज में रोजे में हज में ज़कात में जिस जिस तरीके में तुम मेरे रसूल की इत्तेबा करोगे, मेरे रसूल के पैरवी करोगे, मेरे रसूल का तरीका अपनाओगे, रब फरमाता है मेरे रिसालत का ताज इसलिए सजाया है जो जो इस मोहब्बत के तराजे में आ जाएगा उसे मैं जन्नत का वारिस ठहरा दूंगा। अल्लाह करीम ने फरमाया लकद जाअकुम, बोलिए रसूलुम मिन अनफुसिकुम, रसूलुम मिन अनफुसिकुम अजीजुन अलैहिमा अनिक्तुम, ये दास्तान और मोहब्बत वाली है, लेकिन ये मैं आपसे कभी अल्लाह पाक ने तौफीक दी हम मिल बैठे तो इस पे थोड़ी सी बात करेंगे, अजीजुन अलैहिमा अनिक्तुम का तर्जमा उलमा तो हमें समझाते हैं तुम्हारा मुशक्कत में पढ़ना उनके लिए ग्रां गुजरता है, नहीं नहीं ये लंबी बात है, सोखी सी बात आपके आपके सामने मैं रखना चाहूंगा, सोखी सी बात वो ये है, तुम जरा सा भी ओखे होते हो ना ओखे समझते नहीं सारी बात, तुम जरा सा मुश्किल में पड़ते हो, तुम जरा से परेशान होते हो, ये दुनिया की बात हो, दीन की बात हो, तुम्हारी इस दुनिया की बात हो,
तुम्हारी कब्र की बात हो, लेकिन अगले जुमे बात कहते हो कहने से पहले आपकी तवज्जो चाहूंगा, तुम्हारी इस दुनिया की बात हो, तुम्हारी कब्र की बात हो, तुम्हारी कहीं की भी बात हो, मैदान मैशर में भी अगर तुम कहीं परेशान होते हो तो जान लेना अजीज वाला, अजीज वाला, अजीज वाला, अजीज का ताज वाला नबी वहां पे भी मौजूद होगा और पुकारेगा, मेरी गुनाहगार उम्मत कहां जा रहे हो, तुम अंबिया के पीछे नहीं, अंबिया की उम्मतें अपने अपने नबियों के पीछे और सारे अंबिया मेरे मुस्तफा के पीछे, और मेरे मुस्तफा रब की बारगाह से अपने दामन में तुम्हें लेके एक बार जन्नत के वारिस बन जाएंगे, अजीज का ताज लेके तशरीफ लाए। अल्लाह करीम ने तौफीक अता की तो इंशाल्लाह आपकी खिदमत में फिर कभी अल्लाह ने मौका दिया तो जो बातें मैंने आपके सामने दो चार आसान से अल्फाज में रखी हैं, आसान से अल्फाज में मैं आपकी खिदमत में ये बात रखना चाह रहा था। अल्लाह के हुजूर ये सारे साहिबान दुआ करें, ये दुआ फरमाएं, अल्लाह हम सब की जुबानों पर कलमाए सदाकत जारी फरमाए। वो ये है, तुम जरा सा भी ओखे होते हो ना, ओखे समझते नहीं सारी बात, तुम जरा सा मुश्किल में पड़ते हो, तुम जरा से परेशान होते हो, ये दुनिया की बात हो, दीन की बात हो, तुम्हारी इस दुनिया की बात हो, तुम्हारी कब्र की बात हो, लेकिन अगले जुमे बात कहते हो कहने से पहले आपकी तवज्जो चाहूंगा, तुम्हारी इस दुनिया की बात हो, तुम्हारी कब्र की बात हो, तुम्हारी कहीं की भी बात हो, मैदान मैशर में भी अगर तुम कहीं परेशान होते हो तो जान लेना अजीज वाला, अजीज वाला, अजीज वाला, अजीज का ताज वाला नबी वहां पे भी मौजूद होगा और पुकारेगा, मेरी गुनाहगार उम्मत कहां जा रहे हो, तुम अंबिया के पीछे नहीं, अंबिया की उम्मतें अपने अपने नबियों के पीछे और सारे अंबिया मेरे मुस्तफा के पीछे, और मेरे मुस्तफा रब की बारगाह से अपने दामन में तुम्हें लेके एक बार जन्नत के वारिस बन जाएंगे अजीज। वो बेटी क्या है, मुझे भी एक बात याद आ गई जिस ने पैगाम दिया, मस्जिद नबी शरीफ का जिक्र किया और मस्जिद नबी शरीफ में नौजवानों सुनो, दुख होता है, दुख होता है, और मैं कड़वा नहीं हूं, मुझ जैसा मानो जना नहीं है, जो अपना अंदाज है कशिश और चमक है नर्म ना जाए, ये उस लिए सस्ती होती है जब बेगैरती उरूज पर हो। जी जी, अभी दो चार मिनट लग भी जाए कोई परवाह नहीं है, सारे को सुभान अल्लाह। इसलिए मैंने कहा था कि बेशक हुसैन ज्यादा है मेरे पर नहीं ज्यादा मेरी कीमत आका तेरे जुल्फा नालू, वो इसलिए मैं कहना चाहता हूँ आपका बयान सुनकर यकीन लेंगे, मुझे उम्मीद है आप घर में जाकर बावजू सो जाएंगे, कर्म हो जाएगा, ज़ियारत मुस्तफा हो जाएगी, के पूरे कद से जो खड़ा हो तो ये तेरा मुझे झुकने नहीं देता अल्लाह सहारा तेरा। वो इसलिए के मस्जिद नबी शरीफ कौन सारे बोले नौजवान बोले कौन सी है, मौलवी साहब आए थे जी, दोस्त साहब ने भी बड़ा आला बयान किया जी, जोशी साहब ने भी, वो जी क्या बयान किया खबर नहीं है, हमारे बयान करते हुए जाने साहब मौजूद है, ये सौ लोग जो है सर जाते हैं, बिजली चमकती है जब हक वाजे हो, फिर ये सोन इंशाल्लाह खत्म होने वाला नहीं है। और चंद दिन पहले मैंने एक मकाम पर खिताब किया तो इसमें जो है बड़ी इबादत करते हैं, किसी के आवाज में इजाफा, किसी की और कमी, 500 रुपए की खातों में लन भेजता हूँ, दुख होता है, हम सारे अले सुन्नत के हैं, अगर हमारे यहाँ बेगैरती हो तो फिर चारा बोले सारे भाई चारा। मैंने कहा भाई ये फीस क्या है, ऐसी थी मैं आपको मिलेगी से बंद करो, मैंने बंद करके फिर खिताब किया आधा घंटा, मैं जगह नहीं बताता, इशारा ही है, दुख होता है, हम अगर आपने सारे मिलजुल कर ये हालत करें तो क्या कोई फायदा नुकसान है, किस तरह आपने बयान किया यकीन जानिए, और ये शख्सियत अगर एक घंटा और बयान करती मेरा बिजली ये कहता कोई यहाँ से बच्चा दो भाई हरकत नहीं करता, वजह क्या है, 60,000 देते हैं जी पिंडी से, हमने लाया जी वो 50 मांगते हैं, वो यहाँ नहीं जाइए ना, वो जी पिंडी से सलाखान है वो दफ वाला, वो 50 मांगता है, उसे पता नहीं है दफ क्या होता है, उसे पता नहीं शरीयत क्या है, ना बुलाने वाले को खबर ना आने वाले को खबर, और बदनामी किसके आने सुन्नत की है या कि नहीं। मेरे हजरत जी ने फरमाया एक मर्तबा गुलहार शरीफ वाले ख्वाजा मोहम्मद सादिक साहब आफू जी, और मुझे भी एक जो है सर जाम ने कहा जब आदमी भूल जाए ना फिर इनकलाब आ जाता है,
डॉक्टर तारिक कादरी साहब का बयान था ये कोटली ग्राउंड में, मैं चला गया, मैंने वो खिताब सुना तो मैं चला गया गुलहार शरीफ। मेरे जनाब जी आस्ता आस्ता आए, सादी धोती सादा कुर्ता, सादी टोपी, सादी खूंडी, खूंडी मेरे भी अंदर है, मैंने भी खूंडी लाई है, ये पहाड़ी इलाका है इसलिए वो बड़ा सहारा हुआ है। जनाब जी आ गए मेरे करीब, जब आए तो मैंने जुल्फे रखी हुई थी तो देखा नमाज सर का वक्त था, किबला आलम ख्वाजा ख्वाजगन फरमान जाए, अल्लाह सब अस्तानों की जो है सलामती अता फरमाए। जब आए तो एक निगाह से देखा, मैंने कहा लर्जा तारी हो गया, क्या बनेगा। मैं मिजार के करीब बैठ कर काजी फतहुल्लाह सिद्दीकी साहब के मिजार पर पढ़ने लगा, दरबान आ गए प्रोफेसर अकबरदास साहब कुर्बान जाए, अजर कह रहे हैं कि जुमरात को छुट्टी होती है, हफ्ते का दिन है, उस वक्त जुमरात को छुट्टी हुआ करती थी, उलमा जुमा घर से निकल कर फिर पढ़ाया करते थे। मैंने कहा मैं इधर आ गया हूँ, डॉक्टर साहब को सुना रहना चाहती, मैंने कहा रहना चाहता, मुझे क्या खबर कि आगे मुसीबत आ गई है। मैंने कहा मैं रहना चाहता हूँ, पैगाम दिया कि आपने एक जो है दसवां पारा ये आपने फजर की नमाज में पढ़ना है, कुर्बान जाए। मैंने उस्ताद मतलब को कहा कि अब जो है जी मुझे बड़ी परेशानी है, गला बंद हो गया, यानी वली कमल के मिजार पर। वो कहने लगे गला दुरुस्त हो जाएगा, अगर आप खुद जवाब दे सकते हैं तो दरवाजा दस्तक दें, वरना आमने आपको पैगाम देना था, जो दरबानी होती है ये भी सोखी बड़ी मुश्किल है। मैं रात को रहा, उस्ताद शफी साहब इदरी साहब आपके जो आ रहे हैं नीचे थाती मस्जिद में, इनके वालद मतों को मैंने सपारा सुनाया, सुनाने के बावजूद नमाज फजर का वक्त था, बाबू यूनुस साहब चिड़ी वाले पीछे थे, काजी मोहम्मद रफीक साहब पीछे थे, मेरे वली कामल अकेले आए। जब खड़े हुए मेरे कहा तीन आदमी हैं, तो मुझे कहा कि अब 50 मिनट, 45 मैंने कहा गाड़ी चल जाए, मशीनरी चल जाए, ना 50 ना 40 ना 45 ना 35, इंशाल्लाह 31 मिनट में हम मंजिल अपनी मुकम्मल करेंगे। अगर इसमें कुछ जलजला हो जाए तो फिर चारा नहीं है। मैं मसल्ला से मैं कहता नौजवान सुनो जुमले पाल से सबक हासिल करो, दुख होता है। मैं खड़ा हुआ, मैंने जब शुरू की तो मैंने 31 मिनट पर जो है पारा, जनाब जी का चेहरा देखा मुस्कुराए, प्रोफेसर को कहने लगे बड़े खुश हैं, हम इनको जो है खतीब बनाकर भेजेंगे। मुझे जनाब जी ने रुका दिया उसी दिन अल बिलाल मस्जिद खुरेटा शहर का, ये हम मरकजी खतीब थे अलामा अब्दुल जुबार हाशमी, जो कल हमारे यहाँ डुमांडा में आ रहे हैं, डुमांडे वाली मस्जिद में जुबार साहब, मैंने देखा जुब्बा कुबा, मैं सादा आदमी देहात का रहने वाला, जोर का वक्त था, बड़ा उन्होंने दाएं सलाम फेरा बाएं, बड़ी कशिश थी। मैंने कहा संगिया हजरत को पैगाम दे के खाना मंगाओ और इंशाल्लाह मैं आपका जुब्बा ठीक करने वाला हूँ। नमाज मैंने पढ़ी अलबलाल मस्जिद में, मैंने उनको जब कहा वो खामोश थे, खामोश थे, तो फिर एक रुका दिया जाता है जेब से, रुका निकलता है। जब देखा कि आपकी जगह हाफिज अकनवाज साहब को हमने और आप यहाँ से फारूक होकर आ जाए, तो कहने लगे दोस्तों निज़ाम चलाएगा, तो मैंने अंदर से कहा कि ये किसी के बाप का निज़ाम नहीं है। ये निज़ाम किसका है कि निगाह वली में ये तासीर देखी, बदलती हजारों की तकदीर देखी। वो एक साल रहे हैं और मैंने 4 साल, अभी मैंने कोई खिताबत नहीं की, ठीक है, यानी ये तजर्बा नहीं था। तो जनाब जी फरमाने लगे वो आधा घंटा बोलते हैं तो आप 13-14 मिनट बोलें, 13, और मैं फिर जो है देखे, मैंने कहा वो आधा बोलते हैं तो मैं क्यों ना बोलूं, ठीक है। मैंने जो है कोशिश की अल्लाह की रजा पर 4 साल गुजारे, कितना अरसा, इससे साबित हुआ कि वली जो चाहे वो कर सकते हैं। आपका साफ शफाफ आसान है, आज फायदा क्यों तक जारी रहेगा। इसलिए मैं आखिरी बात इन्होंने कहा था कि अगर सरकार किसी को जनती बनाए तो बना सकते हैं, ठीक है। इस पर गौर करें, जो आदमी दारा इस्लाम से खारिज हो, ठीक है जी, जिसका इस्लाम में कोई ताल्लुक है, वो बाबा जी ने कहा ना रिजवी साहब ने, इन्हें जाना इन्हें माना न रखा, गैर से ताल्लुक लिल्लाहिल्हम, दुनिया से मैं मुसलमान गया तो क्या हुआ, सरकार मुस्लिम नबी से निकले ना, तो बड़ी रूहानियत है। आगे एक बच्चा देखा, उसके भी 360 जोड़ थे, उसे नबी पाक के चेहरे को देखा ओ बच्चो, तो वो जो है मुस्कुराने लगा, बड़ी चमक दमक आ गई है। सरकार ने पूछा बेटे वजह क्या, उसने कहा मैं आपको देख कर बड़ा खुश होता हूँ। जब सरकार की जियारत न हुई तो अब क्या चेहरा मुरझाया हुआ है, ठीक है, बड़ा मोटापा था, कमजोरी आ गई है। हुजूर ने पूछा वो बेटे वजह क्या, उसने कहा मैं जब आपको देखता हूँ अशाक हो जाता हूँ, बेशाक हो जाता हूँ, जब आपकी जियारत नहीं होती मुझे बड़ी तकलीफ होती है। लेकिन वह क्या, वो इश्क मुस्तफा में, जो मेरे भाई ने कहा अगर ये इश्क मिल जाए ना, ये ना डॉक्टर से मिलता है, इस पर गौर करें। इस जुमले a
हिदायत फैला ओ सलाम शमाए बज़्मे हिदायत फैला वक्त गुज़रा Yeah.